student, how are you? Fine. Today we are going to start our chapter number 21, the world in my house. That world in my home. The different type of the people in our world, and there all are our family members. So how many types of the people live around us? We see tug of war. That means the tug of war matlab khicha khichi hota hai, ghar ke andar jhagda hona, right? Once again, everybody in Mamta's family is quarreling over watching the TV, just like they do every day. That which program to watch? Mamta ke ghar mein sab family members ke beech mein jhagda hota hai, aur wo kiske liye? TV dekhne ke liye. TV kaun sa program dekhe? Isliye Mamta's brother wants to watch a cricket match. Mamta's brother wants to see the cricket match, while little Sejal is eager to watch her favorite program with the song. And Sejal want to see the song, listen the song. Mummy and auntie are good friends, but their favorite TV program are the different. Both are the good friends. All the family members combined together live, and mummy and auntie both are friends, but their choice is the different. Mummy likes to watch a news, while auntie enjoy a TV serial. Mummy ko kya pasand hai? News dekhna. Auntie ko TV serials dekhna. Mamta wants to watch cartoon. Mamta ko cartoon dekhna pasand hai. And daddy enjoy the football match. Aur daddy ko football match dekhna pasand hai. He says that he can watch TV only in the evening. Aur papa ka kehna hai ki main sirf shaam ko hi TV dekhta hoon. Finally, everyone had to watch the football match. और वो झगड़े में जो पापा सिर्फ रात को टीवी देखते हैं, इसीलिए सबको फुटबॉल का प्रोग्राम देखना पड़ गया लास्ट में. Why is the difference? अब दूसरे लोग के बारे में बात हुआ है, ये ममता की फैमिली बताई है. It is 7 o'clock in the evening. Pratibha is hurrying home from her friend's house. और 7 o'clock इवनिंग के हो गए हैं. प्रतिभा बहुत ही जल्दी में घर जाना चाहती है. वो अपनी फ्रेंड्स के घर पे है. हर ब्रदर संदीप एंड संजय आर बिजी टू प्लेइंग राउंड द कॉर्नर विद देयर फ्रेंड्स. और संजय एंड संदीप जो है वो खेलने में बहुत ही मशगूल हो गए हैं, और कॉर्नर पे वो राउंड कॉर्नर वो खेल रहे हैं. दे आर नो हरी टू गो होम. और वो दोनों को बिल्कुल भी हरी नहीं है, उनको लेट हो जाएगा तो चलेगा. इवन इफ दे आर लेट, नो बडी विल स्कोल्ड देम. और अगर उनको देर हो जाती है तो उनको कोई डांटने वाला नहीं है. जब प्रतिभा देर से पहुंचेगी तो प्रतिभा को सब डांटते हैं. प्रतिभा थिंक्स देयर दिस इज नॉट फेयर. और प्रतिभा सोचती है कि ये मेरे ये फेयर नहीं है. Why should there be one rule for her and another for the her brothers? और ऐसा क्यों रूल्स के गर्ल्स के लिए कुछ डिफरेंट रूल्स और बॉयज के लिए डिफरेंट रूल? क्या दोनों के लिए एक जैसे रूल्स नहीं होना चाहिए? बट वॉट सी कैन डू, पर वो क्या कर सकती? ये हमारे इंडिया की मेंटालिटी है कि गर्ल्स को जल्दी घर आ जाना चाहिए, बॉयज रात तक खेलेंगे तो चलेगा. तो ये हमारे बॉयज और गर्ल्स के बीच में डिफरेंस है. वो प्रतिभा को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था. अब देखते हैं मीना आंटी. वन डे मीना आंटी टू पिंटू एंड पिंकी एंड देयर फ्रेंड्स टू बीच. मीना आंटी पिंटू और पिंकी और दूसरे फ्रेंड्स को बीच पे घुमाने ले गए. दे प्लेड इन सैंड एंड वाटर. ऑल द चिल्ड्रन प्लेड इन द सैंड एंड वाटर एंड देन वेंट अ राइड ऑफ द जायंट व्हील एंड देन ऑल आर द सिटिंग ऑन द जायंट व्हील. आफ्टर दैट दे आर एट बेलपुरी एंड बॉट बलून्स. ऑल द चिल्ड्रंस एट द बेलपुरी एंड बॉट द बलून्स. देन एवरीबडी एंजॉय सम आइसी कोल्ड कुल्फी एंड देन आफ्टर दे एट द आइसी कोल्ड कुल्फी. When Kulfi seller asked for money, he made a mistake. And when the payment is given by the Meena aunty, the Kulfi seller make a mistake. He charged for 5 Kulfi instead of 7. Meena aunty purchased 7 Kulfi, but the Kulfi's vendor charged only 5 Kulfi's money. The children thought, hooray, we have saved money. But Meena aunty paid the money for 7 Kulfi. कुल्फी सेलर. और सारे बच्चे जो है बहुत खुश हो गए कि अरे
चलो दो कुल्फी के हमको पैसे नहीं चुकाना पड़ेंगे और हम दूसरा कुछ सामान खरीद के ला पाएंगे। लेकिन मीना आंटी जो है वो बोले वो फेयर नहीं है, हमने 7 खरीदी तो हमको 7 के ही पैसे देना है। तो मीना आंटी ने जो कुल्फी सेलर है उसको 7 के 7 कुल्फी के पैसे दे दिए। मीना आंटी एक्ट ऑन दैट डे विल रिमेम्बर मी बाई चिल्ड्रन, और वो जो उन्होंने एक्ट किया मीना आंटी ने वो चिल्ड्रन के लिए पूरी लाइफ टाइम उनको याद रहने वाला है। हमको ऑलवेज पोलाइट रहना चाहिए। नाउ व्हाट शुड आई डू दैट अक्षय लव्स हिज ग्रैंड मदर वेरी मच। अब एक अक्षय के घर का अक्षय के बारे में बात बताई है, वो अपनी ग्रैंड मदर को बहुत ही पसंद करता है। हिज ग्रैंड मदर ऑल्सो लव हिम डेडली, और उसकी ग्रैंड मदर भी उसको बहुत ही लव करती है। सी इज वेरी पर्टिकुलर अबाउट द क्लीनलीनेस, बट उसकी ग्रैंड मदर को बिल्कुल क्लीन चाहिए कुछ भी घर के अंदर। अनिल इज अक्षय फ्रेंड, अनिल जो है वो अक्षय का फ्रेंड है। हिज ग्रैंड मदर लाइक्स अनिल टू, और उसकी ग्रैंड मदर को अनिल बहुत पसंद है। बट वन डे दैट सी टेल अक्षय अगेन एंड अगेन इज दैट ही कुड नेवर ईट और ड्रिंक एनीथिंग एट अनिल हाउस। बट अनिल उसको पसंद है अक्षय की दादी को, पर वो हर बार ऐसा ही बोलती है कि जब अनिल के घर पे जाए तो कुछ तुझे खाना पीना नहीं है। बिकॉज फ्रिक्वेंटली समवन और अदर एट दिस हाउस इज सिक, और कोई ना कोई उसके घर में बीमार पड़ता रहता है, इसलिए घर अनिल के घर की कोई भी चीज़ खानी नहीं है। वन डे देयर वॉज ए वॉलीबॉल मैच इन द बिग ग्राउंड नियर द अनिल्स हाउस। एक बार अनिल के घर के पास बिग वॉलीबॉल की मैच हुई। इट इज वॉट हॉट डे एंड एवरीबडी वॉज टायर्ड थर्स्टी आफ्टर द मैच, और मैच खत्म हो गई, सबको बहुत गर्मी लगी और प्यास भी लगी। अनिल इन्वाइटेड एवरीबडी टू होम, और अनिल ने सबको घर पे इनविटेशन दिया। अनिल्स मदर गिव वाटर टू ऑल ऑफ देम एंड ड्रैंक इट, और अनिल की मम्मी ने सबको वाटर दिया पानी पीने के लिए। When Anil handed Akshay a glass of water, he suddenly remembered his grandmother warning. Akshay stared at Anil, not knowing what to do. और जब अक्षय ने पानी पीने के सॉरी अनिल ने अक्षय को पानी पीने के लिए दिया तो अक्षय को उसकी ग्रैंड मदर की बात याद आई और वो अनिल को बिल्कुल देखता रह गया और उसको सूझा नहीं कि वो क्या करे, पानी पिए या नहीं पिए। नाउ दूसरा हमारा सीन है व्हाट विल डिसाइड हु विल डिसाइड। कर्सन कम्स फ्रॉम द लार्ज फैमिली, हिज एल्डर अंकल लुक आफ्टर द फैमिली देयर फील्ड मनी मैटर एटसेट्रा, ही डिसाइड अबाउट ऑल द स्मॉल एंड बिग थिंग्स फॉर द फैमिली। जो कर्सन की फैमिली है उसके अंदर उसके जो एल्डर अंकल है वो सारे फैमिली का ध्यान रखते हैं, सारी चीज़ का, उनका फाइनेंशियली फार्म का सब डिसीजन वो ही लेते हैं। टिल नाउ कर्सन हैज वर्कड इन द फील्ड, और कर्सन जो है वो फील्ड में काम करता है। बट नाउ ही वॉन्ट्स टू डू समथिंग डिफरेंट, अब कर्सन को कुछ अलग चीज़ करनी है। ही वुड लाइक टू बोरो सम मनी फ्रॉम द बैंक एंड बाय अ चक्की मशीन टू ग्राइंड द ग्रेन, और वो क्या करना चाहता है बैंक में से थोड़े पैसे बोरो करना चाहता है, लोन लेना चाहता है और एक चक्की का मशीन मतलब ग्राइंड फ्लोर ग्राइंडर जो है वो लेना चाहता है पैसे कमाने के लिए। देर इज नो मच मशीन इन द विलेज, और वो विलेज में कोई ज़्यादा मशीन नहीं थे। कर्सन इज कॉन्फिडेंट दैट हिज न्यू वर्क विल हेल्प हिम टू अर्न मोर मनी फॉर हिज फैमिली, और कर्सन बिल्कुल कॉन्फिडेंट था कि अगर मैं ये चीज़ करूँगा ग्राइंड मिल लाऊंगा तो मेरे घर की इनकम बढ़ेगी। फादर हैड एग्रीड हिम ट्राई टू न्यू वर्क, और फादर बिल्कुल एग्री हो गए कि हाँ तू नया काम करना। बट हिज एल्डर अंकल इज नॉट एग्री टू डू दिस, बट उसके एल्डर अंकल जो है वो बिल्कुल ही माने नहीं। राइट, आई डोंट लाइक इट, अब मैं क्या करूँ मुझे पसंद नहीं है। मीना एंड रितु वेर गोइंग होम आफ्टर प्लेइंग लंगड़ी, और मीना एंड रितु लंगड़ी खेलने के बाद घर पे गए। कम ऑन टू माई हाउस प्लीडेड मीना, मीना उसको बहुत प्लीडेड करने लगी कि चल रितु मेरे घर पे आ। पुलिंग रितुज हैंड, और उसका
खींच के पकड़ के ले जा रही थी। इज योर अंकल एट होम? रितु ने पूछा, आपके अंकल है घर पे? इफ ही इज आई विल नॉट कम, रितु आंसर, अगर होंगे तो मैं घर पे आऊंगी नहीं। बट वाई डू यू से दैट? पर तू क्यों ऐसा बोल रही है? अंकल लाइक्स यू, अंकल को तू पसंद है। ही वॉज सेइंग ब्रिंग योर फ्रेंड्स रितु होम एट एंड आई विल गिव बोथ ऑफ यू लॉट्स ऑफ चॉकलेट। तो जो मीना के अंकल है वो बोलते हैं कि तू भी रितु को घर पे ले आना खेलने के लिए, मैं दोनों को बहुत सारे चॉकलेट दूंगा। रितु पुल्ड हर हैंड अवे फ्रॉम मीना सेइंग दैट आई एम स्केयर्ड ऑफ योर अंकल। और रितु ने मीना का बिल्कुल जोर से हाथ हटा लिया और बोले कि मैं तेरे अंकल से बहुत डरती हूँ। आई डू नॉट लाइक इट व्हेन ही इवन टचेस माय हैंड। और वो रितु के मीना के अंकल, रितु बोलती है कि मीना के अंकल अगर मेरा हाथ को टच करते हैं तो वो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। सेइंग दिस रितु वेंट टू होम। और ये कह के रितु घर पे चली गई। तो ये लेसन में बहुत सारे लोगों के बारे में बात की गई है और डिफरेंट डिफरेंट पीपल जो है वो अलग अलग एरिया में अलग अलग थिंकिंग के साथ रहते हैं और उसका थिंकिंग हम चेंज करने की कोशिश कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छा, लेकिन किसी की थिंकिंग हम कैसे चेंज करें? तो ये हमारा लेसन है। पर इतने डिफरेंट डिफरेंट थिंकिंग के साथ पूरे वर्ल्ड के लोग एक फैमिली मेंबर एकजुट बना के हम साथ में रहते हैं, राइट? नाउ चूज द करेक्ट वर्ड। फॉर व्हाट डिड अ फाइट टेक प्लेस इन ममताज हाउस? ममता के हाउस में किस बात का झगड़ा चल रहा था? टू वॉच अ टीवी प्रोग्राम। Which TV shows does Mamta like to watch more? Mamta को क्या देखना ज्यादा पसंद था? Cartoons. Third number, why were Sanjay and Sandeep not in a hurry to return home even though it was evening? Sanjay और संदीप को घर जाने में जल्दी क्यों नहीं थी? क्योंकि no one scolded them. Seems they were boys, क्योंकि वो दोनों boys थे, उसको उन लोगों को कोई उसके ऊपर चिल्लाएगा नहीं इसलिए। Fourth number, which rule does Pratibha feels is unfair? Pratibha को कौन सा rules unfair लग रहा था? Separate rules for boys and girls. Boys के लिए कुछ अलग rules and girls के लिए कुछ अलग rules, वो उनको पसंद नहीं था। On what did the children ride with Meena aunty? Meena aunty के साथ children किस पे बैठे? On a giant wheel. In what did the children play on the beach? Beach में children किसके ऊपर खेले? In the sand and the water. Whose fair names Ritu refused to go to Meena's house? किसके लिए Ritu Meena के घर में जाने के लिए मना कर रही थी? मीना अंकल के लिए, है ना, उसको बहुत पसंद नहीं थे उसके अंकल, वो डर जाती थी। नाउ फिल इन द ब्लैंक्स। ममताज ब्रदर वांटेड टू वॉच अ ब्लैंक्स ऑन टीवी। ममता के ब्रदर को क्या देखना था? क्रिकेट मैच। नाउ ब्लैंक्स डज नॉट लाइक द सेपरेट रूल्स फॉर द गर्ल्स एंड बॉयज। Meena aunty and the children went to the कहाँ गए थे? She shop. The children bought some blanks at the beach. क्या खरीदा? Balloons. Meena aunty and children went to the beach. The
blanks at the beach made the mistake to counting money. किसने mistake किया money count करने में? उन्होंने क्या खरीदा? कुल्फी, right? अक्षय grandmother is very particular about the cleanliness. Now seven number. There was a blank match on the bean ground near the Arvind house. Arvind के घर के पास कौन सी मैच खेली गई थी? वॉलीबॉल. मीना एंड रितु वेर गोइंग होम आफ्टर प्लेइंग लंगड़ी. Now we see tick right or wrong. There was a fight over the cleanliness in Mamta's house. Mamta ke house mein cleanliness ke liye fight hoti thi. Wrong. Mamta's mother really likes to watch the news. Right. Yes, Mamta ki mummy ko news dekhna pasand tha. Pratibha returns home quite late after finishing playing. No, Mamta. प्रतिभा रिटर्न्स होम क्वाइट. प्रतिभा लेट नहीं जा सकती थी. सिंस संजय एंड संदीप आर बॉयज दे हैव बीन गिवन मोर फ्रीडम बाय देयर फैमिली. यस, दोनों बॉयज हैं इसलिए उनको ज्यादा फ्रीडम दिया गया है. द कुल्फी सेलर काउंटेड मनी फ्रॉम टू एक्स्ट्रा कुल्फी. रॉन्ग, उसने कम ढूंढा था. अक्षय ग्रैंड मदर हैड फॉरबिडन हिम टू ईट और ड्रिंक एनीथिंग इन अनिल्स हाउस. यस, is the right. Now look at children. Here in the lesson, some synonyms is given for the different family members. So here papa, we write the daddy or dad. Lesson के अंदर ये word use किए गए हैं. Mat means the companion. To fight मतलब क्वारल. सीरियल मीन्स द ऑर्डर. हेड्स डिसलाइक एंड अकरेंस दैट मीन्स द हैपनिंग. सो चिल्ड्रन, दिस आर योर लेसन. We meet in the next video. Till bye bye. Hello student, how are you? Fine. Okay, today we start our new chapter, chapter number 10, strange talk. Strange talk means what? बहुत अजीब सी आवाज, बातें. देखते हैं हम कैसे अजीब सी आवाज, जैसे कि कोई क्लास में हो और टीचर पढ़ा रहे और कोई लड़का कोई अजीब सी आवाज़ निकाले तो सारे क्लास वाले उसकी तरफ देखेंगे ना, और क्लास में टीचर को डिस्टर्ब भी होगा, है ना. तो स्ट्रेंज टॉक कैसे होता है ये हम ये लेसन में पढ़ेंगे. स्ट्रेंज टॉक, अ लिटिल ग्रीन फ्रॉग लिव्ड अंडर अ लॉग. एक बार एक जो ग्रीन फ्रॉग है वो कहाँ रहता था? अंडर ए लॉग. एक लॉग मतलब एक वुड का बहुत मोटा टुकड़ा, उसके नीचे रहता था. इंस्टेड एवरी टाइम ही स्पोक, इंस्टेड ऑफ सेइंग गुड मॉर्निंग, एंड एवरी टाइम ही स्पोक, इंस्टेड ऑफ सेइंग गुड मॉर्निंग ही ओनली सेड क्रॉप क्रॉप क्रॉप. और हर बार वो किसी को ना तो गुड मॉर्निंग बोलता था, किसी को कुछ भी बोले बिना, किसी को मिले तो गुड मॉर्निंग वगैरह कुछ बोलता नहीं था, और हर बार वो क्या बोलता रहता था? Crop. A duck lived by the water side. Then near the one duck lived near the water side, and little did he lack. But when we asked how do you do, he only said quack quack. और जब वो डक को हम पूछते थे कि तू कैसी है, तू क्या कर रही है, तू मजे में है, तो वो कुछ भी बोले बिना वो क्या बोल रही थी? अकेला quack quack बोलना चालू कर देती थी. अ लिटल पिग लिव्ड इन अ स्टे. जो लिटल पिग है वो स्टे में रहता है. एज फैट एज ही कुड बी, और इतना मोटा सा वो पिग था, छोटा सा. एंड व्हेन ही आस्क्ड फॉर डिनर ही क्राइड अलाउड.
बताने के लिए बुलाते थे, बोलते थे, तो वो कुछ बोलता नहीं था, बस बीवी बोलता रहता था. थ्री पॉप्स लिव्ड इन अ कैनल एंड लव टू मेक अ रो. थ्री पॉप्स जो है वो कैनल में रहते थे. कैनल मतलब जो पॉप लोग रहते हैं ना, वो जगह को हम कैनल बोलते हैं. और उनको एक लाइन बनाना बहुत ही पसंद था. एंड व्हेन दे मीट मे बी गो आउट दे सेड बाव बाव बाव. और जब उनको ऐसा बोला जाता था कि क्या आपको कहीं बाहर जाना है, तो वो कुछ भी आंसर नहीं देते थे, सिर्फ वो बोलते रहते थे बाव बाव बाव. नाउ इफ ऑल दिस एनिमल टॉक एज मच एज लिटल गर्ल एंड बॉय एंड ऑल ऑफ देम ट्राई टू स्पीक एट वंस वुडंट इट मेक अ नॉइस. और ये सारे एनिमल्स जो है वो जब बोलने की शुरुआत करते, मतलब छोटे बच्चे जो है वो बोलने की शुरुआत करते हैं, तो वो लिटल गर्ल्स एंड बॉयज़ के जैसे जब छोटे बच्चे होते हैं, जब पहली बार बोलना स्टार्ट करते हैं, तो वो उनका आवाज़ कैसा लगता है हमको, है ना, वैसे ही सारे एनिमल्स भी पहली बार, छोटे छोटे एनिमल्स जो है पहली बार बोलते हैं, तो उनकी आवाज़ भी ऐसी होती है, वो कुछ बोल नहीं पाते, बस अपनी लैंग्वेज में कुछ ना कुछ बोलते रहते हैं. एंड ऑल ऑफ देम ट्राई टू स्पीक एट वंस वुडंट इट मेक अ नॉइस. और जब ये बोलना शुरू करते हैं एक बार और सब साथ में बोलते हैं, तो उनका कुछ आवाज़ जो नॉइज़ है वो कुछ अजीब होता है. वो आप देखना छोटे बेबी को, जब उसको बोलना नहीं आता है तो वो मुँह से कुछ ना कुछ बोलने की कोशिश करते हैं, पर वो बस अलग तरीके स्ट्रेंज टॉक बोलते हैं जो किसी को समझ में ना आए. बस उसका इशारा जो होता है उसे उसकी मम्मी समझ पाती है और कोई समझ पाता नहीं है. तो ये स्ट्रेंज टॉक मतलब जो छोटे बेबी है जब बोलने की शुरुआत करते हैं तो वो कैसे बोलते हैं, उसके ऊपर ये हमारा चैप्टर है ना. अब हम देखेंगे वर्कबुक पेज नंबर 162. ओपन वर्कबुक पेज नंबर 162. चूज द करेक्ट वर्ड. अ फ्रॉग लिव्ड अंडर अ, वेयर इज द फ्रॉग लिव्ड, अ फ्रॉग लिव्ड अंडर अ लॉग, राइट. फ्रॉग कहाँ रहता था, लॉग के नीचे. व्हाट डिड द फ्रॉग से, फ्रॉग क्या बोलता था, क्रॉक क्रॉक, राइट. थर्ड नंबर अ डक लिव्ड, वेयर इज द डक लिव्ड, बाय द वॉटर साइड, बाय द वॉटर साइड. फोर्थ नंबर व्हाट डिड द डक से, एवरी टाइम व्हाट डिड द डक से, इट इज से द quack quack, right. Now five number a pig lived, where is the pig lived, in a stain, right. Now six number what did the pig say, pig say wee wee, pig say wee wee. Now seven number, three pups lived, where is the three pups lived, in a kennel. Now eight number, what did the pup say, pup say bow bow. This is the also sound of the different animal, right. So what did the pup say, pup says the bow bow. Now write true or false. A little green frog said quack quack. What did the little frog said? Frog said quack quack? No. Frog said croak croak. So this is the false. Right? Okay. Now second number. The pups lived in a, where did the pup live? Pup lived in a kennel. Yes, this is the true. Right, Anna? Third number, a little pig loved to make a row. Little pig ko row banana bahut pasand tha. Little
कल पिको रो बनाना पसंद था या पप को रो बनाना पसंद था? पप को बनाना पसंद था, यहाँ पिक लिखा है इसलिए फॉल्स। ये हमारा लास्ट लेसन है, उसके बाद हम रिवीजन करेंगे।